सो लेट्स मेक ओनली 3 इंग्रेडिएंट्स ओरियो चॉकलेट केक। बहुत ही मज़े का, बहुत ही फजी चॉकलेट केक रेडी होता है। सो लेट्स स्टार्ट। इसके लिए मुझे 7 पैकेट्स जो थे मैंने ओरियो चॉकलेट बिस्किट्स के लिए लिए थे। उसमें मैंने 1 टेबलस्पून जो था कोको पाउडर का ऐड किया, थोड़ा सा बेकिंग पाउडर ऐड किया, मिल्क ऐड किया और इसकी एक मैंने बैटर रेडी करके इसको ओवन में बेक कर लिया फॉर 30 मिनट्स। और उसके बाद चॉकलेट गनाश से इसकी टॉपिंग कर दी। इसकी डिटेल रेसिपी जो आपको मेरे यूट्यूब चैनल TSP लाइफ में मिल जाएगी। गो एंड चेक आउट एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।